तेरे तू कर रखवा
रब धरती ओते हो वे भला लोग चंगे
आँखों में सपने तेरे सजाऊं, दिल में मोहब्बत तेरी बसाऊं, तेरी सलीब की अजमत बताऊं, तेरी सलीब की अजमत बताऊं, क्रूस को ऊंचा करूं, यसु तेरी पूजा करूं, यसु तेरी पूजा करूं, यसु तेरी पूजा करूं, यसु तेरी पूजा करूं। Yeah.
यीशु तेरी पूजा, यीशु तेरी पूजा करूं, यीशु तेरी पूजा करूं, यीशु तेरी पूजा। हालेलुया, थैंक यू जीसस, धन्यवाद, ब्लेस योर नेम Lord, we magnify your name. Lord, we lift you up. We glorify you, Lord. Lord, we glorify you. Lord, we come into your holy presence through the blood on the cross, through the blood on the cross, through the blood on the cross. Lord, we come into your presence through the blood of Calvary, through the blood, through the blood, through the blood on the cross, through the blood of Calvary. Through the blood on Calvary, Lord, we come into your presence. Through the blood, through the blood, through the blood, through the blood of Yahushua HaMashiach, through the blood of Yahushua HaMashiach. Hallelujah. ਸ਼ਕਤੀਮਾਨ ਪ੍ਰਭੂ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਮ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪ੍ਰਭੂ। ਤੁਸੀਂ ਬੜੇ ਮਹਾਨ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਦਿਆਲੂ ਤੇ ਕਿਰਪਾਲੂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਖੁਦਾਵੰਦ, ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਤੁਹਾਡੇ ਦਾਸ ਦੇ ਵਸੀਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰਭੂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਖੁਦਾਵੰਦ, ਤੁਹਾਡੀ ਆਰਾਧਨਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ। ਅਗਤਿਆਂ ਦੇ ਲਈ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਅਸੀਂ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਪ੍ਰਭੂ ਇਹਦੀ ਸੁੱਖ ਸਲਾਮਤੀ ਮੰਗਦੇ ਹਾਂ ਪ੍ਰਭੂ, ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਰਪਾ ਹੋਵੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਇਹਦੇ ਬਰਡਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਅਸੀਸ ਹੋਵੇ ਖੁਦਾਵੰਦ, ਵੀ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਤੱਕ ਇਹਨੂੰ ਸੰਭਾਲਿਆ ਹੈ ਪ੍ਰਭੂ, ਹਰ ਦੁੱਖ ਰੋਗ ਮੁਸ਼ਕਲ ਮੁਸੀਬਤ ਤੋੜ ਤੋਂ ਵੀ ਅੱਜ ਤੱਕ ਬਚਾ ਕੇ ਰੱਖਿਆ, ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸੰਭਾਲਣਾ ਪ੍ਰਭੂ। ਇਹ ਪ੍ਰਭੂ ਤੁਹਾਡੇ ਦਾਸ ਦੇ ਦੂਜਿਆਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ, ਤੁਹਾਡੀ ਦਾਸੀ ਨੂੰ, ਪੂਰੇ ਘਰ ਘਰਾਣੇ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਲਹੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੁਕਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਆਏ ਹੋਏ ਤੁਹਾਡੇ ਦਾਸ ਅਤੇ ਦਾਸੀਆਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੀਆਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਲਹੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੁਕਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਤੁਹਾਡਾ ਲਹੂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਨੂੰ ਧੋਵੇ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਆਰਾਧਨਾ ਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਇੱਕ ਨੂੰ ਖੜਾ ਕਰੇ ਪ੍ਰਭੂ। ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਰਪਾ ਤੁਹਾਡੀ ਦਇਆ ਤੁਹਾਡੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੋਵੇ ਪ੍ਰਭੂ, ਅਗਲੇ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਸਭ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਿਓ, ਬਰਕਤ ਹੋਵੇ। ਇਹ ਦੁਆ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਜਿੰਦਾ ਨਾਮ ਚ ਮੰਗਦੇ ਹਾਂ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ, ਹਾਲੇਲੂਇਆ, ਹਾਲੇਲੂਇਆ। ਸਿਖਾਵਾਂਗਾ ਤੈਨੂੰ, ਵਿਖਾਵਾਂਗਾ ਰਾਹ ਕਨ ਸਦਾ, ਸਿਖਾਵਾਂਗਾ ਤੈਨੂੰ, ਵਿਖਾਵਾਂਗਾ ਰਾਹ, ਮੇਰੀ ਅੱਖੀਆਂ ਤੈਨੂੰ ਵੇਖਣ ਸਦਾ, ਨਾ ਹੋ ਕੋਲਿਆ ਕਚਰਾ ਵਰ ਤੂੰ, ਨਾ ਹੋ ਕੋਲਿਆ ਕਚਰਾ ਵਰ ਤੂੰ, ਕਿ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਮਝਿਓ ਨਾ, ਕਿ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮੁਸੀਬਤ ਸਰੀਰ ਉੱਤੇ ਰਹਿਣਾ, ਮੁਸੀਬਤ ਉੱਤੇ
यहोवा जिना दा है पार आसरा, यहोवा जिना तुसी सादिको सब सीधे दिलो, तुसी सादिको सब सीधे दिलो, यहोवा दे विच खुशियां करो, यहोवा दे धन्यवाद।
ਤੁਹਾਡੇ ਪਵਿੱਤਰ ਨਾਮ ਦੇ ਲਈ ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ। ਤੁਹਾਡਾ ਜਿੰਦਾ ਨਾਮ ਦੇ ਲਈ ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ। ਤੁਹਾਡੇ ਸਮਰਤੀ ਨਾਮ ਦੇ ਲਈ ਤੁਹਾਡਾ, ਕੁਦਰਤ ਵਾਲੇ ਨਾਮ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਲਈ ਧੰਨਵਾਦ। ਹਾਲੇਲੂਯਾ, ਧੰਨਵਾਦ। ਹੈ ਮਸੀਹ ਕੀ ਜੈ, ਮਸੀਹ ਕੀ ਹਾਲੇਲੂਯਾ। ਧੰਨਵਾਦ, ਧੰਨਵਾਦ, ਧੰਨਵਾਦ। ਤੇਰੇ ਲਹੂ ਕੀ ਜੈ, ਧੰਨਵਾਦ, ਧੰਨਵਾਦ। ਪਵਿੱਤਰ, ਪਵਿੱਤਰ, ਪਵਿੱਤਰ ਲਹੂ ਕੀ ਜੈ, ਪਵਿੱਤਰ, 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 ਪਵਿੱਤਰ ਲਹੂ ਕੀ ਜੈ ਹੋ, ਪਵਿੱਤਰ ਲਹੂ ਕੀ ਜੈ ਹੋ, ਪਵਿੱਤਰ ਲਹੂ ਕੀ ਜੈ ਹੋ। ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਆਪਕਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਤੇ ਹੈਂ, ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਤੇ ਹੈਂ। ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਹਮ ਆਪਕੇ ਨਾਮ ਕੀ ਮਹਿਮਾ ਕਰਤੇ ਹੈਂ, ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਆਪਕੇ ਨਾਮ ਕੋ ਊਚਾ ਕਰਤੇ ਹੈਂ। ਪ੍ਰਭੂ ਆਪ ਜੀਵਿਤ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਹੋ, ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਆਪ ਹਮਾਰੇ ਮੱਧੇ ਮੇਂ ਹੋ। ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਆਪ ਇਸ ਜਗਤ ਮੇਂ ਕ੍ਰੂਸ ਕੀ ਯੱਗ ਵੇਦੀ ਪੇ ਆਪਣੀ ਨਿਸ਼ਕਲੰਕ ਦੇਹ ਕੋ ਹਮਾਰੇ ਲਈ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲਈ ਆਏ। ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਆਪਨੇ ਆਪਣਾ ਪਵਿੱਤਰ ਲਹੂ ਹਮਾਰੇ ਉਦਧਾਰ ਕੇ ਲੀਏ, ਮੋਕਸ਼ ਕੇ ਲੀਏ, ਨਿਰਵਾਣ ਕੇ ਲੀਏ, ਛੁਟਕਾਰੇ ਕੇ ਲੀਏ ਬਹਾਇਆ। ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਆਪਣੇ ਜੀਵਿਤ ਲਹੂ ਸੇ ਆਪਨੇ ਹਮੇਂ ਧੋਇਆ ਔਰ ਆਪਣੀ ਸੰਤਾਨ ਬਣਾਇਆ। ਪ੍ਰਭੂ ਆਪਕੇ ਪਵਿੱਤਰ ਲਹੂ ਕੇ ਲੀਏ ਆਪਕਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਤੇ ਹੈਂ। ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਉਸ ਲਹੂ ਕੀ ਸਾਮਰਥ ਕੋ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਮੈਂ ਖੋਲਤਾ ਹੂੰ। ਪ੍ਰਭੂ ਆਜ ਆਦਿਤਯ ਕੇ ਬਰਥਡੇ ਪੇ ਲੋਰਡ ਆਈ ਬਲੈਸ ਹਿਮ, ਪਲੀਜ਼ ਯੋਰ ਫੇਵਰ, ਲੋਰਡ ਆਈ ਰਿਲੀਜ਼ ਯੋਰ ਅਨੋਇੰਟਿੰਗ ਅਪੌਨ ਹਿਮ, ਲੋਰਡ ਆਈ ਪ੍ਰੇ ਮੇ ਯੂ ਬਲੈਸ ਮਾਈ ਸਨ ਦਿਸ ਡੇ, ਮੇ ਯੂ ਬਲੈਸ ਹਿਮ ਇਨ ਅ ਸਪੈਸ਼ਲ ਮੈਨਰ, ਮੇ ਯੂ ਬਲੈਸ ਹਿਮ ਵਿਦ ਦ ਸਪਿਰਿਟ ਆਫ ਦ ਫੀਅਰ ਆਫ ਦ ਲੋਰਡ, ਲੋਰਡ ਬਲੈਸ ਆਦਿਤਯ ਵਿਦ ਦ ਸਪਿਰਿਟ ਆਫ ਦ ਫੀਅਰ ਆਫ ਦ ਲੋਰਡ, ਦੈਟ ਹੀ ਵਿਲ ਵਾਕ ਇਨ ਡਿਵਾਈਨ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡਿੰਗ, ਲੋਰਡ ਡਿਵਾਈਨ ਵਿਜ਼ਡਮ, ਐਂਡ ਹੀ ਵਿਲ ਵਾਕ Lord, in the spirit of the fear of the Lord. He will not deviate from your path, Lord. He will not turn either to the left or to the right, but his life will glorify you. Give him a broken, humble, contrite spirit, Lord. Give him a humble frame of mind. Teach him humility, Lord God, I pray in the name of Jesus. Draw him closer to you. Lord, I bless him. I speak destiny. I speak future. I speak promises of God over his life. I speak the blessing of Abraham, our father, the blessing of Isaac, blessing of Jacob, blessing of Israel over him in the mighty, holy, and precious name of Jesus. I speak the blessing of Abraham. Hallelujah. And the blessing of the blood of Yahushua HaMashiach. Father, I speak the blessing of the blood of Yahushua. The blessing of the blood of Yahushua over his life. Take charge of his soul, Lord. His take charge, Yahushua HaMashiach. I give you praise. Hallelujah. Thank you, Lord. Dhanyavad, dhanyavad, dhanyavad. प्रभु तेरा धन्यवाद करते हैं, धन्यवाद करते हैं, धन्यवाद करते हैं। प्रार्थना कीजिए आप में से जिसे प्रभु का आत्मा उभारे, लुआ करें। हालेलुया, धन्यवाद हो।
ਤੇਰਾ ਧੰਨਵਾਦ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ। ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਬੱਚੇ ਤੇ ਬੋਦੀ ਵੱਡੀ ਦਇਆ ਵੱਡੀ ਕਿਰਪਾ ਮਾਨੀ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਤੇਰੀ ਦਇਆ ਵੱਡੀ ਵੱਡੀ ਹੈ ਤੇਰੀ ਕਿਰਪਾ ਵੱਡੀ ਆ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਤੇਰਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰੀ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਚਲੋ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਬੱਚੇ ਦੇ ਯਾਰ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਬੱਚੇ ਸਾਨੂੰ ਦਾਸ ਦਾਸਿਆ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਇੱਕ ਨੂੰ ਆਸ਼ਿਸ਼ ਦੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਨੂੰ ਵਰਤ ਦੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਫਜਲ ਕਰ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਤੇਰਾ ਧੰਨਵਾਦ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਦੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਇਸ ਦਾ ਦੀ ਪੁਜਾਈ ਦੇ ਸਮਾਪਤੀ ਮਾਜਾ ਤੇਰੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨਾਮ ਕਿਆ ਵਿੱਚ ਦਾਨ ਕਿਆ ਵਿੱਚ ਤੇਰੀ ਵੱਡੀ ਆਸ਼ੀ ਤੇਰੀ ਵੱਡੀ ਬਰਕਤ ਮਾਦੀ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਇਹਦੇ ਘਰ ਘਰਾਣੇ ਤੇ ਤੇਰੀ ਵੱਡੀ ਦਇਆ ਵੱਡੀ ਕਿਰਪਾ ਹੋ ਜਾਵੇ ਦਾਸ ਦੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਆਪਣੇ ਨਬੀ ਦੇ ਸੇਵਕਾਂ ਨੂੰ ਹੋਰ ਬੁਲੰਦ ਕਰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣ ਵਾਲਾ ਮੇਰਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਹੈ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਬੈਠੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਤੇ ਤੇਰੀ ਵੱਡੀ ਦਇਆ ਵੱਡੀ ਕਿਰਪਾ ਮਾਦੇ ਆ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਤੇਰਾ ਧੰਨਵਾਦ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਾਡੀ ਗੀਤਾਂ ਭਜਨਾਂ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਮਦਦ ਕਰ ਸਹਾਇਤਾ ਕਰ ਸਾਡੇ ਨਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬੋਲ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਕਰੋ ਤੇਰਾ ਜਲਾਲ ਤੇਰੀ ਪਾਕ ਨੂੰ ਤੇਰੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਮਾਰੇ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਤੇਰਾ ਧੰਨਵਾਦ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੋ ਅਸੀਂ ਅਮਾਨ ਕਰ ਕੀਤਾ ਉਹਦੇ ਵੀ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰੀ ਰਹਿੰਦਾ ਸਮਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥਾਂ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਸਾਲ ਇਹ ਸਮਾਂ ਭਰੇ ਦਾ ਮੰਗ ਦੁਆ ਵੇਖੀ ਸੋਹ ਤੇ ਕਬੂਲ ਕਰੋ ਪਵਿੱਤਰ ਤੇਰੇ ਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੰਗਦੀ ਹਾਂ ਆਮੀਨ ਹਾਲੇਲੂਇਆ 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 Hallelujah, hallelujah, for the Lord God Almighty reigns. Hallelujah, hallelujah, for the Lord God Almighty reigns. Hallelujah, hallelujah, for the Lord God Almighty is holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy, holy. Hallelujah, hallelujah, for the Lord God Almighty reigns. Hallelujah, for the Lord God Almighty reigns. Holy, holy Lord, you are holy. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy. Holy, hallelujah, hallelujah, for the Lord God Almighty reigns. Hallelujah, स्वर्गीय पिता आज के दिन आपका धन्यवाद करते हैं प्रभु हम तेरे नाम में इस जगह एकत्रित होते हैं इस घर को तेरे लहू के साए के नीचे लाते हैं प्रभु जितने तेरे लोग तेरी उपस्थिति में आए तेरे हुजूर में आए एक एक पे तेरा लहू छिड़कते हैं प्रभु आज के दिन हम मिलके प्रभु जी तेरा धन्यवाद करते हैं देते हैं जीवन के लिए लॉर्ड थैंक यू फॉर ब्लेसिंग हिम थैंक यू फॉर गिविंग मी अनदर ईयर लॉर्ड गॉड Thank you for your hand upon his life. Thank you for your grace
that gets multiplied each day, and your mercies that are renewed every day, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You poured out your blessing in a measure that we never deserved, Lord. Thank you, Lord, for your grace, mercy, love, kindness towards us. Tera dhanyavaad karte hain. प्रभु हम सब मिलके आज तेरे हजूर में प्रभु जी तुझे धन्यवाद देने के लिए तेरी स्तुति करने हालेलुया तेरा नाम ऊंचा प्रभु हम सब मिलके प्रार्थना करते हैं तेरी बेटी महिंदर कौर खुदा हमने सब मिलके प्रार्थना करते हैं कि तेरे खिलाड़ी नाम में ये चलने पाए खुदावत अपनी जिंदगी आराम से खुदावत बसर करने पाए खुदावत तू बाजू और टांग को चला खुदावत अपने एक अद्भुत काम इसके पूरे घराने में बेटियों के घरानों में करना खुदावत तेरा नाम ऊंचा हो परमेश्वर के वचन में से पढ़ेंगे हम जबूर साम भजन संहिता 32 भजन संहिता 32 पढ़ो भजन संहिता 32 भजन संहिता 32 तन है वो जिदा अपराध किमा हो गया जिदा पाप टकिया हो गया तन है वो आदमी जिदी बदी यहोवा दे लेखे नहीं लगा ਅਤੇ ਜਿਹਦੀ ਆਤਮਾ ਵਿੱਚ ਕੰਬਦੇ ਜਦ ਮੈਂ ਚੁੱਪ ਕਰ ਰਿਹਾ ਮੇਰੀਆਂ ਹੱਡੀਆਂ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਹੁੰਮਣ ਨਾਲ ਕਰਦੀਆਂ ਕਿਉਂ ਜੋ ਤੇਰਾ ਹੱਥ ਦਿਨੀ ਰਾਤ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਪਾਲਾ ਸੀ ਮੇਰੀ ਤਰੀ ਗਰਮੀ ਦੀ ਓੜ ਵਿੱਚ ਬਦਲ ਗਈ ਸਲਾਹ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਅੱਗੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦਾ ਇਕਰਾਰ ਕੀਤਾ ਆਪਣੀ ਬਦੀ ਨਹੀਂ ਲੁਕਾਈ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਅਪਰਾਧਾਂ ਨੂੰ ਯਹੋਵਾ ਦੇ ਅੱਗੇ ਮੰਨ ਲਵਾਂਗਾ ਤਾਂ ਤੈਂ ਆਪ ਮੇਰੇ ਪਾਪ ਦੀ ਬਦੀ ਨੂੰ ਚੁੱਕ ਲਿਆ ਹਾਲੇਲੂਯਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਬਸ ਬਸ ਭਜਨ ਸਹਿਤਾ 32 ਕਿਆ ਹੀ ਧੰਨਯ ਹੈ ਵਹਿ ਜਿਸਕਾ ਅਪਰਾਧ ਸ਼ਮਾ ਕੀਆ ਗਿਆ ਜਿਸਕਾ ਪਾਪ ਢਾਂਪਾ ਗਿਆ ਹੋ ਹਾਲੇਲੂਯਾ क्या ही धन्य है वह मनुष्य जिसके अधर्म का यहोवा लेखा ना ले और जिसकी आत्मा में कपट ना हो हालेलुया परमेश्वर का दास राजा दाऊद इस भजन को लिखता है जब राजा दाऊद ने एक बहुत भयंकर पाप किया राजा दाऊद को लड़ाई के मैदान में होना चाहिए था राजा दाऊद वो व्यक्ति है जिसके विषय में वचन में लिखा है वो शाऊल के साथ लड़ाई के मैदान में जाता था और शत्रुओं का विनाश करके लौटता था तो यरूशलेम की औरतें गीत गाती थी कि शाऊल ने 1,000 को मारा पर दाऊद ने 10,000 को मारा लेकिन वही राजा दाऊद लड़ाई के मैदान में ना जाके अपने घर की छत पे टहलता है और पाप में गिरता है किसी स्त्री को देखता है और उसके साथ कुकर्म करता और पाप में गिर जाता है लेकिन जब राजा दाऊद ने 1 साल अपना पाप छिपा के रखा किसी को पता नहीं लगने दिया क्योंकि दाऊद तो एक राजा था वो अपने बल से अपनी शक्ति से या पैसे की ताकत से अपने पाप को ढांक सकता था उसने कोशिश भी की उसने उस औरत के पति को बुलाया लड़ाई के मैदान से उरिया को और उसे अपने साथ भोजन कराया और उसे मदिरा पिलाई दारू पिलाई और उसको उसके घर भेजा ताकि राजा दाऊद के पाप के ऊपर उसका ठप्पा लग सके लेकिन वो जो पजी था उरिया
वो इतना अच्छा बंदा था, उसको परमेश्वर के वचन का पता था। परमेश्वर के वचन में लिखा है कि युद्ध के समय अपने घर अपनी स्त्री के पास नहीं जाना, तो वो नहीं गया और राजा दाऊद के महल के बाहर ही लेटा रहा। तो राजा दाऊद ने जब सुबह देखा कि वो वहीं लेटा है, तो राजा दाऊद के दिल में एक और बुरी योजना आई। उसने उसको मरवाने का इंतजाम किया और एक चिट्ठी लिख के अपने सेनापति योआब के हाथ भेजी। और वो बंदा कितना वफादार है, खुद की मौत की चिट्ठी लेके गया। और वो योद्धा था, धर्मी था, परमेश्वर के वचन को जानता था। वो यहूदी नहीं था, हित्ती था, हित्तियों में से परमेश्वर की शरण में आया था। और वो धर्मी इंसान है, सच्चा इंसान है, नेक बंदा है, और वो लड़ाई लड़ता है। तो जोआब को राजा दाऊद ने क्या बोला है, वहां पे से भेजना जहां पे भयंकर लड़ाई हो और फौजियों को पीछे हटा लेना। वो लड़ने जाता है इसराइल के लिए, और इधर भी जो फौजी हैं, इधर भी जो फौजी पीछे हट जाते हैं और दुश्मन उसे, वो मर जाता है। तो दाऊद सोचता है मेरा पाप हो, वो उसकी औरत को अपने महल में लिया। ये सोच के कि लोग सोचेंगे कि राजा दाऊद ने विधवा औरत के ऊपर बड़ा तरस खाया, लेकिन परमेश्वर का बंदा नथान नबी जाता है और क्या कहता है कि तूने, उसे कहानी बताता है कि एक बंदे की हजारों बकरियां थी, लेकिन एक गरीब किसान था, उसकी एक ही बकरी थी। जिसके पास हजारों बकरियां थी, बड़ा अमीर था, उसने गरीब इंसान की बकरी को ले लिया और काट डाला। तो राजा दाऊद गुस्से में आके कहता, कौन है ऐसा बंदा, मैं उसे सजा दूंगा। तो नबी कहता, तू है वो बंदा। लेकिन राजा दाऊद देखो कितना नेक इंसान है। जब राजा दाऊद को पता लग गया कि मेरा पाप यहोवा जानता है, ऑफ कोर्स उसे पता था कि यहोवा जानता है, वो उसी समय गिर गया अपने से हासन से। और ये जबूर जो लिखा है ना राजा दाऊद ने, जबूर नंबर 32, जबूर नंबर 86 और जबूर नंबर 122, राजा दाऊद ने अपने पाप का अंगीकार करने के लिए लिखा है। 32, 51, 86 और 122, चार जबूर लिखे हैं। राजा दाऊद, इतना उसका दिल टूटा अंदर से कि उसने गंदा काम किया, उसने चार जबूरों में लिखा है कि मैंने पाप किया। 51 जबूर हम गाते हैं ना, वो क्या कहता है, मैं भी पैदा होया वेखो विच बुरियाई, मैनू विच गुनाह, मैनू विच गुनाह, जमिया मेरी माई, वांगू फजल रहम कर, वांगू फजल रहम कर, तू होते फजल नाल है, फजल नाल है, बख्श गुनाह ताजो सब बुरे अपनी मैं मन लेना, ताजो सब बुरे अपनी मैं मन लेगा, मेरा जो गुनाह है, मेरा जो गुनाह है, मेरे सुनिए 86 जबूर में राजा दाऊद क्या कहता है, हे यहोवा कान लगाकर मेरी सुन ले, क्योंकि मैं दीन और दरिद्र हूं। कौन हूं मैं? दीन और दरिद्र। मेरे प्राण की रक्षा कर, क्योंकि मैं भक्त हूं। तू मेरा परमेश्वर है, इसलिए अपने दास का जिसका भरोसा तुझ पर है उद्धार कर। हे प्रभु मुझ पे अनुग्रह कर, क्योंकि मैं तुझी को लगातार पुकारता रहता हूं। अपने दास के मन को आनंदित कर, क्योंकि हे प्रभु मैं अपना मन तेरी ही ओर लगाता हूं, क्योंकि हे प्रभु तू भला और क्षमा करने वाला है। हालेलुया।
और जितने तुझे पुकारते हैं उन सब के लिए तू अति करुणा में है। हे यहोवा, मेरी प्रार्थना की ओर कान लगा और मेरे गिड़गिड़ाने को ध्यान से सुन। संकट के दिन मैं तुझे पुकारूंगा क्योंकि तू मेरी सुन लेगा। हे प्रभु, देवताओं में तेरे तुल्य कोई नहीं है और ना किसी के काम तेरे कामों के बराबर हैं। हे प्रभु, जितनी जातियों को तूने बनाया है सब आकर तेरे आगे दंडवत करेंगी और तेरे नाम की महिमा करेंगी, क्योंकि तू महान और आश्चर्य कर्म करने वाला है। केवल तू ही परमेश्वर है। हे यहोवा, मुझे अपना मार्ग दिखा, तब मैं तेरे सत्य मार्ग पर चलूंगा। मुझको एक चित्त कर कि मैं तेरे नाम का भय मानूं। हालेलुया। हे परमेश्वर, मैं हे प्रभु, हे मेरे परमेश्वर, मैं अपने संपूर्ण मन से तेरा धन्यवाद करूंगा और तेरे नाम की सदा महिमा करता रहूंगा, क्योंकि तेरी करुणा मेरे ऊपर बड़ी है और तूने मुझे अधोलोक की तय में जाने से बचा लिया। क्या लिखता राजा दाऊद? तूने मुझे अधोलोक के खड्डे में जाने से बचा लिया। राजा दाऊद को पता है कि मेरा पाप मुझे किधर ले जाएगा? अधोलोक के खड्डे में, नर्क के खड्डे में लेके जाएगा। पर हे यहोवा, तूने मेरे ऊपर क्या किया है? दया की है, तूने मुझे बचा लिया। हालेलुया। भजन में देखिए राजा दाऊद क्या कहता है, 122, 186, 32 और 151, ये सारे जबूर राजा दाऊद ने अपने पाप करने के बाद लिखे। सुने, जब लोगों ने मुझसे कहा आओ हम यहोवा के भवन को चलें, तब मैं अभी गाने ना, मैं खुश होया जदों मैनू आख लगे के आओ यहोवा दे घर चलिए, के आओ यहोवा दे घर चलिए, मैं खुश होया जदों आखन लगे हे यरूशलम तू खुदावंद शहर, हे यरूशलम तू खुदावंद शहर, तेरे बुया विच हुण खड़े साडे घर, तेरे बुया विच हुण खड़े साडे घर, मैं खुश होया जदों अलग अलग जगह खड़े होके गीत गांधी उन्होंने टोली है, अलग अलग जगह पे केड़ा केड़ा गीत गाया जाता है। राजा दाऊद ने एक गीत पूरी टोलियां दे नाल गाया जो राजा दाऊद यहोवा परमेश्वर के अगे सजदा करने लिए, मत्था टेक कर ली, आराधना करने लिए गया, और उस दौरान राजा दाऊद अपने पाप का अंगीकार कर रहा है परमेश्वर की प्रजा दे विच, ताकि परमेश्वर की करे। 32 जबूर च आइए, 3 वचन 32 जबूर दा, जब मैं चुप रहा तब दिन भर कराते कराते मेरी हड्डियां पिघल गई। राजा दाऊद लिख रहा है कि जब मैंने अपनी बदी को छिपाया, अपने पाप को छिपाया, तो पाप मेरी हड्डियों को अंदर से क्या कर रहा है? खोखला कर रहा है। पाप इंसान अधर्म, पाप, बदकारी अंदर से खा जाती है। बाहर से बंदा बड़ा सुंदर दिखता है, चिकना और क्रीम लगा के बड़ा खूबसूरत दिखता है, लेकिन पाप इंसान को अंदर से खाली उठता बंदा। राजा दाऊद कह रहा है मेरी हड्डियां पिघल गई क्योंकि रात दिन तेरे हाथ के नीचे दबा। राजी जबूर गाने हैं, ये भी जबूर है, ये सारे जबूर है जिहड़े असीं पढ़ रहे ना। राजा दाऊद के पाप के बाद गाए गए जबूर है। राजा दाऊद ये जबूर गाता है, केड़ा जबूर है? वो भी है, गुस्से नाल न चिड़की मैनू ऐ खुदा, जोश विच अपने कैर दे देवी ना सजा, देवी ना सजा, गुस्से नाल न चिड़की मैनू ऐ खुदा,
जोश विच अपने कहर दे देवी ना सजा रबा देवी ना सजा मैनू तेरा तीर लगा करिए मैनू तेरा तीर लगा करिए तेरे मेरे उते हाथ तेरा डाडा भरिए मेरे उते हाथ तेरा डाडा भरिए डाडा भरिए रब्बा डाडा भरिए गुस्से नाल ना छिड़की मैनू है खुदा जोश विच अपने कहर दे देनी ना सजा देनी ना सजा देनी ना सजा रब्बा देनी ना तेरे गुस्से नाल है तन मेरा बीमार तेरे गुस्से नाल है तन मेरा बीमार हड्डियां बेआराम ने मैं हां गुनेगार मैं हां गुनेगार रब मैं हां गुनेगार गुस्से नाल छिड़की मैनू है खुदा जोश विच अपने इकती जबूर के अंदर तीन जबूर है एक जबूर है धन जिस दे बख्शे गए सब गुना ते ढके गए सारे औगण सदा तन जिस दे बख्शे गए सब गुना ते ढके गए सारे औगण सदा तीसरा जबूर इहदे चो जिहड़ा सी गाया पहला सिखावांगा तैनू वेखांगा मेरी अखियां तैनू हालेलुया ये सारे जिहड़े भजन है ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਹੈ ਰਾਜਾ ਦਾਊਦ ਦੇ ਪਾਪ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਸੱਤ ਭਜਨ ਸੱਤ ਜ਼ਬੂਰ ਇਨ ਸਾਤੋਂ ਕਾ ਸੰਬੰਧ ਰਾਜਾ ਦਾਊਦ ਦੇ ਉਸ ਅਧਰਮ ਕੇ ਸਾਥ ਹੈ ਜਿਸੇ ਰਾਜਾ ਦਾਊਦ ਛਪਾਨਾ ਚਾਹਤਾ ਥਾ ਲੇਕਿਨ ਛਪਾ ਨਹੀਂ ਸਕਾ ਬਾਈਬਲ ਮੇਂ ਲਿਖਾ ਹੈ ਤੇਰੇ ਪਾਪ ਤੁਝੇ ਢੂੰਢ ਲੇਂਗੇ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਕੋਈ ਇਨਸਾਨ ਕਿਤਨਾ ਚਤੁਰ ਕਿਤਨਾ सयाना कितना छात्र क्यों ना हो प्रभु के वचन में लिखा तेरे पाप तुझे पाप जिंदा रहते हैं पाप कभी मरते नहीं है और पापों की स्मृति पुस्तक में लिखी जाती है जो पाप यीशु मसीह के लहू से नहीं धुला वो पाप जिंदा है तो राजा दाऊद क्या लिखता है कहता है जब मैंने अपना पाप तुझ पर प्रकट किया और अपना अधर्म ना छिपाया और कहा हे यहोवा को एक शब्द है अपराध एक शब्द है अधर्म एक शब्द है बदी एक शब्द है पाप चार अलग अलग बातें हैं जो शब्द है अधर्म अधर्म का मतलब होता है गहरा पाप नीचे जो इंसान के अंदर है इंसान के खून में जो पाप चलता है ऊपर ऊपर वाला पाप नहीं है अधर्म अधर्म को इब्रानी में कहा जाता है अवान इंसान के डीएनए में रहता है ये इंसान का स्वभाव है ये पाप हालेलुया अंदरूनी पाप जो है ना अंदरूनी गहरे पाप आपको मालूम यीशु मसीह को जब क्रूस पे चढ़ाया गया उससे पहले उसकी पीठ पे कोड़े मारे गए यीशु मसीह की दाढ़ी नोची गई यीशु मसीह के सिर पे कांटों का ताज यीशु मसीह ने सात जगह अपना खून बहाया यीशु मसीह का खून बाहर से भी बहा लेकिन यीशु मसीह का खून जब यीशु मसीह को मारा गया यीशु मसीह के जो अंदरूनी अंग थे उनमें से खून फूट निकला जो अंदर खून होता है ना गहरा खून
वो भी बह निकला यीशु मसीह का। जो यीशु मसीह ने अंदरूनी खून बहाया है वो आवान के लिए बहाया है, जो अंदर की बदकारी इंसान की अंदर का स्वभाव है जो पाप का। राजा दाऊद 7 भजनों में यात्रा के गीत है ये, पब्लिकली लोग इकट्ठा होके गाते हैं और सबको मालूम, सबको बताया राजा दाऊद ने मैंने पाप किया। हालेलुया। उसने अपनी बदकारी छिपाई नहीं, और अधर्म जो है अंदरूनी जो गहरा पाप है इंसान की गहरी फितरत है, गहरा स्वभाव है पाप का, क्या कहता है, तूने मेरे अधर्म और पाप, पाप के लिए शब्द है खाता और अधर्म के लिए शब्द है अवान और अपराध के लिए शब्द है पीशा। ये 4 अलग अलग बातें हैं, सारा पाप एक जिया नहीं है, समझ रहे जे? हर पाप का अलग अलग मैग्नीट्यूड है। हालेलुया। ते प्रभु दा दास की कहता है तब तूने मेरे अधर्म और पाप को क्षमा किया, इस कारण हर एक भक्त तुझसे ऐसे समय प्रार्थना करे कि जब तू मिल सकता है। पढ़ो पंजाबी से की लिखा 6वां वचन, इस करके हर एक संत तेरे तेरे लब पैण दे वेले तेरे अगे प्रार्थना करे। सुनो गौर नाल की लिखा है, राजा दाऊद कहता है कि जेड़ा तेरा दास है उस वेले प्रार्थना कर ले जदों तक तू मिल सकदा है। एक केहो जी दशा है कि जो तो प्रभु नहीं मिलेगा तो इंसान पाप बदकारी दे विच चला जांदा चला जांदा चला जांदा है, फिर एक तरह एक इस तरह की दशा आती है जो क्षमा नहीं मिलती है। ये नहीं कि परमेश्वर क्षमा नहीं कर सकता, ये नहीं कि यीशु मसीह का लहू नहीं धो सकता, इंसान का विवेक जड़ा है वो इंसान के अंदरों ओनू प्रोत्साहन ही नहीं दिता है, मर जाता अंदरों बंदे की आवाज आती मैं नहीं हूँ बच सकता। मैं एक पुस्तक पढ़ रहा सी, उदे चे एक असली कहानी लिखी है, अमरीका दे विच एक बहुत वड्डा दरिया है, वो कनेडा दे विच जाके डिगदा उहदा पानी, वो बहुत उचली सतह तो वगदा है ते बहुत थले एक खाई है जिहदे च गिरदा पानी, जिहनूं वाटरफॉल कहिंदे है। वो दुनिया का सब तों वड्डा फॉल है, उहनूं नियागरा फॉल्स कहिंदे है, सब तो गहरी जगह ते पानी गिरदा है। उत्ते खड़े होके जदों असीं देखदे हां ते बंदा डर जांदा है, उहदे आले दुआले रेलिंग लगी है और बहुत खूबसूरत नज़ारा, पूरा दरिया का पानी थले जाता नियागरा फॉल्स ते पिछे एक बहुत बड़ा दरिया आता है। किसी व्यक्ति ने चॉपर से जा रहा सी जहाज छोटे एक जानवर की डेड बॉडी सी, शरीर सी मरे जानवर का, तो वह जानवर के शरीर के उत्ते एक इल होंगी ना वल्चर इल, वो बैठी की कर रही है मांस खा रही है, तो इस तरह डेड बॉडी रुड़ती जा रही है, तो उन्हें जाके कितने गिरना है वाटरफॉल से गिरना है, तो वह जिहड़ा जानवर उत्ते पंछी बैठा है वह बड़े आराम दे नाल डेड बॉडी का मुरदार का मास खाई जा रहा है, तो वह इदा नज़र चक के वेखता है, उन्हें पता है पंछी नूं कि थले पानी गिरन वाला है, लेकिन पंछी शायद सोच रहा है कि जिस वेले थले गिरेंगे ना पानी दी आएगी करांगा, तो वह मजे दे नाल की करी जा रहा है खा रहा। किसी ने चॉपर दे विचों वीडियो बनाया पूरा, मैं वीडियो देखिया कि वह उत्थे टिकया रहा ते खांदा रहा कि मैं खाई जावांगा, कोई गल नहीं मैं आने तो पहला मेरे को पंख ने खंभ ने मैं ते पानी च डुब नहीं सकता। जिस वेले बंदा वीडियो बना रहा सी मैं गौर नाल देखिया, जिस वेले इस तरह पानी थले गिरना सी उहदे बिल्कुल पहला पहुंचन तो उन्हें अपने खंभ जोर जोर दी हिलाने शुरू किए पर वह निकल नहीं पाया। पता क्यों नहीं निकल पाया, वो जिहड़े पंजे सी ना वो जानवर के पिंजर के फस गए, तो पिछों आंदर फस गई जानवर दी डंगर दियाँ, तो निकल नहीं सकया, डेड बॉडी के नाल ही कितने चला गया। हाई कई बार लोगों का यह हाल होंगे। राजा दाऊद ये बहुत गहरिया गल्लां लिख रहा है, कहता है कि उदों तक परमेश्वर को पुकार लो जदों तक वो मिल सकता। बाइबल च एक यहो जे बंदे का जिक्र है जिहदा नाम इसाऊ है, वचन च लिखा है उन्हें अपना पहलौठे का हक पहला एक कौली भर दाल दे लई बेच दिता। बहुत सारे लोग आत्मिक बरकतां दा मुल ही नहीं जानते, विश्वासी भी ते पास्टर भी, उन्होंने कुछ नहीं पता कि आत्मिक चीज़ां की होंदियां ने, वह किन्नियां अनमोल ने, वह आत्मिक चीज़ां नूं एवें रोलदे फिरदे ने, बिजनेस करदे उन्हां दा, फिर उन्हां दे जीवन तो चीज़ां चलिया जांदियां फिर वह लख जतन करन वापस नहीं। कई इस तरह के लोग ने जिन्होंने अपना अभिषेक गवा दिता है,
अपनी बुलाहट गुआ दिती है कई ने, जिथे परमेश्वर उन्होंने रखना चाहता से उत्थे नहीं अजो। राजा दाऊद प्रभु दे कोल पलटिया मुड़िया, राजा दाऊद नूं सीक्रेट पता लग गया कि हुण वेला है प्रभु नूं पुकारन दा। जे मैं बदकारी पाप कमंड अहंकार च राजा की गद्दी से बैठा रहा, एक समय आएगा जदों यहोवा मैनूं माफ नहीं करेगा। वचन च लिखा इसाऊ ने रो रो के हंजू बहा बहा के प्रार्थनावां कीतियां पर उहदी सुनी इब्रानियां दी पत्री च लिखा है, फिर नहीं सुनी परमेश्वर ने। राजा दाऊद कहिंदा है इस कारण हर एक भक्त तुझे ऐसे समय में प्रार्थना करे जब तू मिल सकता है। निश्चय जब जल की बड़ी बाढ़ आए तो भी उस भक्त के पास नहीं पहुंचेगी। हालेलुया। जब विपत्ति आएगी तो उसको छू नहीं पाएगी। जिसने सही समय पे यहोवा को अपना शरण स्थान बनाया और यहोवा को ढूंढा है, तू मेरे छिपने का स्थान है, तू संकट में मेरी रक्षा करेगा, तूने चारों ओर से छुटकारे के गीत, तू चारों ओर से छुटकारे के गीतों से मुझे घेर लेगा, मैं तुझे बुद्धि दूंगा। हुण यहोवा बोल रहा है, पहलियां सात ऐतां च दाऊद बोल रहा है, अठवीं ऐत दे विच यहोवा बोलन लगता है। की कह रहा है यहोवा? मैं तुझे बुद्धि दूंगा और जिस मार्ग में तुझे चलना होगा उसमें तेरी अगुवाई करूंगा। कब करेगा? जब पाप अधर्म गंदे काम छोड़ के यहोवा के पीछे चलोगे तब यहोवा अगुवाई करेगा, वरना यहोवा अगुवाई नहीं करेगा। मैं तुझ पर कृपा दृष्टि, जब राजा दाऊद ने पाप अंगीकार किया, यहोवा से क्षमा मांगी, यहोवा को ढूंढा, अब यहोवा बातें कर रहा है, मैं तुझे बुद्धि दूंगा, जिस मार्ग में तुझे चलना होगा तेरी अगुवाई करूंगा, तुझ पर कृपा दृष्टि रखूंगा और सम्मति दिया करूंगा। फिर क्या कहता है प्रभु? तुम घोड़ों और खच्चरों के समान ना बनो। राजा दाऊद मैसेज की दे रहा है कि तू घोड़े ते खच्चर बनया सी। घोड़े दा, घोड़े च बहुत जोर हुंदा ना। राजा दाऊद सोचता सी मेरे च बहुत जोर है, मैं बड़ा योद्धा है, मैं बहुत सारी औरतां रख सकदा है, मैं जो चाहा वो कर सकदा है। पर प्रभु कहिंदा तू खच्चर गधा सी। कि कहिंदा प्रभु? ना, तुम घोड़ों और खच्चरों के समान ना बनो जो समझ नहीं रखते। घोड़ों और खच्चरों में कौन सी चीज नहीं है? समझ नहीं है। उनकी उमंग लगाम और रास से रोकनी पड़ती है, नहीं तो वह वश में नहीं आने के। घोड़े और खच्चर, प्रभु कहता है घोड़ों और खच्चरों को प्रभु मसा नहीं करता, प्रभु केवल भेड़ को मसा करता है। हालेलुया। प्रभु कहता भेड़ दे स्वरूप दे विचों निकल के घोड़े ते खच्चर दे किरदार दे विच ना जाओ। बहुत सारे विश्वासी घोड़े ते खच्चर दी तरह है, भेड़ा नहीं है प्रभु दियां, घोड़े ते खच्चर है, ते वो परमेश्वर दे हत्थां च नहीं रहिंदे, ते बहुत सारे भटक जांदे है, खो जांदे है। फिर इहदा 10 वचन च लिखा है दुष्ट को तो बहुत पीड़ा होगी परंतु जो यहोवा पर भरोसा रखता है वह करुणा से घिरा रहेगा। हे धर्मियों, यहोवा के कारण आनंदित और मगन हो, हे सब सीधे मन वालों आनंद से जय जयकार करो। हालेलुया। 32 भजन के अंदर 3 भजन ने, 32 51 86 ते 122, ये सारे राजा दाऊद के पाप दे अंगीकार दे भजन है। जरा सोचो राजा दाऊद परमेश्वर के नाल अपने रिश्ते नूं कितनी अहमियत दिंदा सी। राजा दाऊद लोकां तों शर्माया नहीं जदों उन्हें पाप कीता, चारी नहीं कीती उन्हें। राजा दाऊद परमेश्वर की शरण च गया और एक भजन लिख दिते बाइबल च, इन्हां दे द्वारा असीं बच सकदे हां पाप तों। हालेलुया। असीं बदकारी तों बच सकदे हां, असीं नरक दे खड्डे विच जाण तों बच सकदे हां। हालेलुया। बुराई दे राह तों बच सकदे हां क्योंकि प्रभु कहिंदा मैं तैनूं समझ दवांगा। समझ कदों देगा प्रभु? जदों कोई प्रभु दे राह च चलेगा। जदों प्रभु दे राह तों भटक जाएगा फिर समझ नहीं देगा प्रभु उन्हूं, फिर शैतान दी आत्मा उन्हूं गुमराह करेगी। हालेलुया। आओ असीं सब अखां बंद करिए, प्रार्थना करिए। हालेलुया। यहोवा मैं पुकारता मेरे वल तू जय कुर्बान।
करिए जिन्हों परमेश्वर आत्मा वार दा दुआ करिए आशीष अधिक जीवन को खोलते हैं, इब्राहिम की आशीष को खोलते हैं खुदा, बुद्धि को, समझ को, यहोवा के डर की आत्मा को खोलते हैं। लॉर्ड ब्लेस हिम विद द सेवन स्पिरिट्स ऑफ गॉड, मे द सेवन स्पिरिट्स, द सेवन आर्कएंजल ऑफ द ऑलमाइटी, लॉर्ड लीड हिम एंड गाइड हिम। थैंक यू लॉर्ड, तेरा धन्यवाद हो, तेरे लव की जय हो, यीशु मसीह तेरे जलाली नाम में इस प्रार्थना को मांगते हैं। सारे अपने अखा बंद करिए, अपने हाथ उठा के चाची जी दी प्रार्थना करिए। सब खुदावंद, हम तेरे लहू की कुदरत को खोलते हैं, तेरे लहू की कुदरत को खोलते हैं खुदावंद, तेरे खुदावंद तेरे जलाली खून की कुदरत, तेरे जलाली खून की कुदरत काम करे, काम करे खुदावंद, तेरे जलाली खून की कुदरत, तेरे जलाली शराब जुआ बंधन शैतानी बंधन यीशु के नाम में हालेलुया, तेरा जलाली नाम ऊंचा खुदावंद, लॉर्ड आई असाइन एन एंजल ऑफ द लॉर्ड अराउंड हर, लॉर्ड द एंजल ऑफ असिस्टेंस हीलिंग, द एंजल ऑफ अशर इन हीलिंग, लॉर्ड आई अनलीश द एंजल ऑफ द माइटी नेम ऑफ यहोशुआ हमशिया, यीशु नासरी तेरे जलाली रूह को नाथ हो, तेरे तेरी हालेलुया। खुदावंद जितने लोग इस जगह आए हैं, एक एक पे तेरे लहू के नशा को खोल रहे हैं, एक एक को अपने खून में छुपा खुदावंद, हालेलुया, तेरा धन्यवाद हो, तेरे नाम की महिमा हो खुदावंद, हालेलुया, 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 थैंक यू जीसस, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया।
प्रभु यीशु मसीह हम तेरा धन्यवाद करते हैं प्रभु, तुझे महिमा देते हैं, हालेलुया। अब हमारे स्वर्गीय पिता का प्रेम, हमारे प्रभु यीशु मसीह का अनुग्रह और पवित्र आत्मा की मीठी संगति हम सबके साथ हमारे प्रभु के आगमन तक होती रहे, आमीन। प्रभु लॉर्ड ब्लेस एवरीबॉडी दैट इज कनेक्टेड ऑनलाइन। आई प्रे फॉर योर ब्लेसिंग ओवर ईच एंड एवरी पर्सन दैट हर्कन अनटू योर वर्ड। आई प्रे लॉर्ड इन द माइटी नेम ऑफ जीसस ऑफ नाज़रेथ, आमीन। हालेलुया, जय मसीह की।